अगर परमाणु बम पानी में फट जाए तो क्या होगा? 1946 में अमेरिकी सेना ने यह देखने की कोशिश की कि क्या परमाणु बम पानी में फट सकता है, लेकिन जो हुआ वह बहुत बुरा था। दरअसल अमेरिकी नौसेना यह साबित करने की कोशिश कर रही थी कि अमेरिकी युद्धपोतों को परमाणु विस्फोट से बचाया जा सकता है। इसीलिए उन्होंने पानी में 90 फीट नीचे बम गिराया और पानी पर अलग अलग जगहों पर करीब 90 जहाज खड़े कर दिए। एलएसएम लैंडिंग जहाज बम के ठीक ऊपर थी, लेकिन वह 1 सेकंड में गायब हो गई। विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि एलएसएम परमाणु आग के गोले के साथ भाप में बदल गया। 9 जहाज तुरंत डूब गए और बाकी अत्यधिक रेडिएशन से बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गए। उन्हें समुद्र में डूबने के लिए छोड़ दिया गया क्योंकि अमेरिकी नौसेना उन्हें रेडिएशन से मुक्त नहीं कर सकी।